लंबा सांस छोड़ेंगे, लंबा सांस छोड़ेंगे, लंबा सांस छोड़ेंगे, लंबा सांस छोड़ेंगे। आ जाएंगे, उल्टा उलट जाएंगे। लेफ्ट साइड क्या होता है? ये आदत होता है। में दर्द नहीं होता, एक अजीब जैसा नस उस जैसे क्यों आता है चर्चा वैसे उल्टा उलट जाएंगे और जाएंगे, बॉडी ढीला रखेंगे, ढीला ढीला रखेंगे। सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे। करवट घूम जाएंगे और नीचे जाएंगे, इसको मोड़ेंगे। आगे लंबा सांस छोड़ेंगे, लंबा सांस छोड़ेंगे, सीधा हो जाएंगे। गर्दन उठाएंगे, रखेंगे, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे,